अस्सलाम वालेकुम कालू कौवे, मेरे दोस्त, कैसे हो तुम? पीले परों वाली चिड़िया, आजकल कहाँ बिजी हो, मिलती नहीं हो। मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, हट्टा कट्टा हूँ। कालू जी, सारा दिन मैं घर में रहती हूँ। गर्मियों का सीजन है, मुझे ज्यादा गर्मी लगती है। कहीं मैं काली ना हो जाऊं। अरे टुन्नी चिड़िया, बाहर निकला करो, कुछ नहीं होता धूप से। पहले तुम कितनी खूबसूरत हो, आजकल बाहर नहीं निकल रही, इसीलिए तुम्हारी शक्ल भी मुरझाई हुई लग रही है। बाहर निकला करो। नहीं नहीं, एक काले तुम थोड़े हो, मुझे भी काला करने चाहते हो। अच्छा, इन सब बातों को छोड़ो, तोते मियाँ के घर चलते हैं और उनसे बातें करते हैं। बहुत दिन हो गए, मैं उनसे भी नहीं मिला हूँ। ठीक है, चलते हैं, लेकिन वहाँ जाकर क्या करेंगे? पीले परों वाली चिड़िया, वहाँ जाकर मैं तुझे बताऊंगा। एक तेरे लिए और एक तोते के लिए सरप्राइज है। प्यारे बच्चों, फिर दोनों तोते की तरफ निकल पड़ते हैं। तोते मियाँ का घर जंगल के दूसरी तरफ था। उनको जाते जाते बहुत ज़्यादा टाइम लग गया। आखिरकार वो पहुँच गए। तुम दोनों आज इकट्ठे कैसे आ गए? तुम दोनों की तो कई दिनों से लड़ाई चल रही थी। तोते जी, जैसा कि आपको मालूम है, ईद आने वाली है। हमने गिले शिकवे सब खत्म कर दिए हैं। कहते हैं ईद पर नफरतें नहीं करनी चाहिए, प्यार बांटने चाहिए। हाँ, तुम सही कह रही हो, नफरतों को खत्म करना चाहिए, प्यार बांटना चाहिए। तोते जी, ईद पर तुम क्या बना रही हो? कौन सी डिश बनाओगी? मुझे ये तो बताओ, मीठे चावल बनाओगी या बिरयानी पकाओगी? नहीं नहीं, इस ईद पर मैं चपली कबाब बनाऊंगी। अच्छा जी, चलो फिर मिलते हैं ईद पर और मीठी मीठी बातें करेंगे और अच्छे अच्छे पकवान खाएंगे।